तो गाइस देखते हैं इसका वीडियो में क्या होने वाला है। और हमारा भाई जो है कतई खतरनाक तरीके से साउंड कर रहा है। और ये भाई सबकी रिएक्शन तो देखो भाई, ये जितना नहीं साउंड कर रहा है इससे ज़्यादा तो इन लोगों की खतरनाक रिएक्शन है। देखा गाइस कितना शोर मचा रहा है गाइस, कतई खतरनाक गाइस, बहुत ही खतरनाक तरीके से शोर मचा रहा है भाई लोग ने। ओह गाइस खतरनाक गाइस, ये तो 2 उंगली से भाई क्या ही कर दिया। अरे ये तो लॉल हो गया गाइस।